हमारे YouTube चैनल पे। तो आज सुल्तानपुर में बहुत ही भयंकर बारिश हो रही है। बताइए हम क्या करें इस बारिश में, बहुत खतरनाक। तो चलिए दिखाते हैं आपको ये बारिश। ये देखिए मौसम धुंधला धुंधला सा हो गया है, धुंधला धुंधला सा मौसम हो गया है। इस बारिश में हमें पकौड़ी खाकर सो जाना चाहिए और चाय पीकर सो जाना चाहिए, क्योंकि बारिश बहुत तेज हो रही है। देखिए गौर से देखिए हमारे बागवान में, ये देखिए बागवान, ये छोटी मोटी बागवान गैलरी में है, और ये बड़ी वाली बागवान जिसमें हम लोग खेती करते हैं, इसमें भिंडी का पेड़ लगा है। वहाँ पे मैं जूम करके दिखा रहा हूँ। ये यहाँ पे भिंडी का पेड़ लगा हुआ है, जहाँ पे मेरी उंगली दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे खेतों में पानी भरना स्टार्ट हो गया है और मौसम बहुत ही अच्छा है। चलिए हम पकौड़ी और चाय पी के सो जाते हैं, खाना बाद में खाया जाएगा। धन्यवाद। अगर ये ब्लॉग मेरा अच्छा लगा तो इस पे कम से कम 10,000 व्यूज़ और सब्सक्राइब पूरे होने चाहिए, ताकि मैं आपको आगे का चैनल दिखा सकूँ, आगे क्या क्या होता है। और ये देखिए आगे का मौसम, इधर का मौसम देखिए, पानी बहुत ही तेज़ से आने वाला है, बहुत ही तेज़ी से। बहुत ही खतरनाक मौसम बना है। बताइए सुल्तानपुर में ऐसी हालत हो सकती है, इतना तेज़ बारिश? और बताइए कमेंट में, बताइए बारिश कहाँ कहाँ पे हो रही है। पीपल सिंह न्यूज।
हम्म। इनका कौन सा था ना